Good morning, students. Assalamu alaikum. I hope you all are fine. Kindly take out your science book. Today we are going to learn the life cycle of the living thing and we will do the long question answers of the lesson number 2. Life cycle. The series of changes in the life of an organism, including reproduction, is called life cycle. The series of changes in the life of an organism, تبدیلیوں کا سلسلہ کسی آرگینزم کی زندگی میں بشمول افزائش نسل وہ کیا کہلاتا ہے اس آرگینزم کا لائف سائیکل کہلاتا ہے ٹھیک ہے سیریز آف چینجز ان دا لائف آف این آرگینزم یعنی کسی بھی آرگینزم کی زندگی میں برتھ سے لے کے پیدائش سے لے کے ڈیتھ تک اس کی لائف کے اندر جتنی چینجز آتی ہیں ان کو ہم کیا بولتے ہیں لائف سائیکل آف دیٹ آرگینزم بولتے ہیں فار ایگزامپل وی بورن اینڈ ڈائی ہم پیدا ہوتے ہیں اور وفات پا جاتے ہیں اور یہ ایک سلسلہ جاری رہتا ہے سم اینیملز گیو برتھ ٹو دیئر بیبیز کچھ اینیملز ایسے ہیں جو کہ ڈائریکٹ اپنے بچوں کو جنم دیتے ہیں اور کچھ ایسے ہیں جو کہ انڈے دیتے ہیں ٹھیک ہے اور وہی پھر بچے جو ہیں وہ گرو کر جاتے ہیں اور کمپلیٹ کرتے ہیں اپنا لائف سائیکل ٹھیک ہے اور ان کی بھی لائف میں پھر وہی اسٹیجز آتی ہیں جو کہ ان کے پیرنٹس کی لائف میں آئی ہوتی ہیں فار ایگزامپل ہیومن کا لائف سائیکل ہے یہ ٹھیک ہے ان بورن بیبی بیبی انفینٹ ون ایئر کے بیبی کو ہم کیا بولتے ہیں بیبی انفینٹ دین ٹوڈلرس ون سے تھری ایئرس کے درمیان جو بچے ہوتے ہیں ہم انہیں کیا کہتے ہیں ٹوڈلرس کہتے ہیں تھری ٹو فائیو ایئرس نون ایز پری اسکولرس دین فائیو ٹو ٹویلو ایئرس کے جو بچے ہوتے ہیں ہم انہیں کیا کہتے ہیں پرائمری اسکول بوائے اور گرل دین تھرٹین ٹو نائنٹین ایئرس کے جو ہوتے ہیں انہیں کیا بولتے ہیں ٹین ایجرس دین تھرٹی سکس ٹو ففٹی فائیو آر نون ایز ایڈلٹس اینڈ سکسٹی فائیو پلس ایئر old persons are known as old persons these are some stages of human beings ٹھیک ہے یہ کچھ ایسی اسٹیجز ہیں ہیومن بینگس کی اسٹیجز ہیں لائف سائیکل ہے ہیومن بینگ کا ٹھیک ہے وہ کیسے کہ بورن ہوتے ہیں اور ڈیتھ ہو جاتی ہے ٹھیک ہے اولڈ پرسن ہونے کے بعد اور پھر دوبارہ نیو ونس بورن ہوتے ہیں اور اسی طریقے سے لائف اسٹیجز وہ اپنی گزارنے کے بعد ڈائی کر جاتے ہیں سم ادر لے ایگز اینڈ بیبی ہیچز فرام دیز ایگز اینڈ کمپلیٹس اٹس لائف سائیکل ٹھیک ہے اور کچھ ایسے آرگینزمز ہوتے ہیں کچھ ایسے اینیملز ہوتے ہیں جو کہ انڈے دیتے ہیں اور پھر ان انڈوں میں سے بچے نکلتے ہیں اور وہ پھر اپنا لائف سائیکل کمپلیٹ کرتے ہیں فار ایگزامپل فراگ ایڈلٹ فراگ لے ایگ اس میں سے کیا ہوتا ہے ٹیڈپولز باہر آتے ہیں پھر ٹیڈپول کی ٹو لیگز آتی ہیں پھر فور لیگز آتی ہیں اور پھر وہ ینگ فراگ میں ٹرانسفارم ہو جاتی ہے اس کی باڈی جسے ہم فراگلیٹ بھی کہتے ہیں ٹھیک ہے پھر اس کے بعد ایڈلٹ فراگ ہو جاتا ہے جوان ہو جاتا ہے وہ اور اس کے بعد پھر دوبارہ سے وہ ایگز دینا شروع کر دیتا ہے تو یہ اس کی لائف کا ایک سائیکل کنٹینیو رہتا ہے یعنی کہ پیدائش سے ڈیتھ تک اور پھر دوبارہ ریپروڈکشن تک ٹھیک ہے ایلیگیٹر ہے اسی طرح ایلیگیٹر کا لائف سائیکل ہے ایڈلٹ ایلیگیٹر ایگز دیتا ہے اس میں سے بیبی ایلیگیٹرز باہر آتے ہیں وہ بیبی ایلیگیٹرز گرو کر کے بڑا ایلیگیٹر بن جاتے ہیں یعنی کہ ایڈلٹ ایلیگیٹر اور پھر وہ ایگز دینا شروع کر دیتے ہیں اور یہ کنٹینیو رہتا ہے پروسیس ٹھیک ہے اسی طرح سے یو کین سی ان دس لائف دیٹ ہین ایڈلٹ ہین ٹھیک ہے مرغی انڈے دیتی ہے وہ انڈوں میں سے پھر چکس باہر آتے ہیں چوزے باہر آتے ہیں اور پھر وہ چوزے بڑے ہو کے دوبارہ سے مرغی بن جاتے ہیں اور وہ مرغی بھی انڈے دینا شروع کر دیتی ہے ٹھیک ہے اور یہ پروسیس بھی کنٹینیو رہتا ہے اسی طریقے سے یو کین سی ان دس لائف آ کاؤ A cow and bull mate, ٹھیک ہے cow's baby that is known as calf grows inside the cow's body, ٹھیک ہے then baby calf is born after so many years, baby calf is grown and transform into an adult, female or a bull cow, bull. Life cycle of a plant. The life cycle of a plant consists of the following stages, ٹھیک ہے plants کے life cycle کی کچھ اسٹیجز ہیں یہ اے سیڈ از سون ان دا سوائل سیڈ کو ہم مٹی میں ڈالتے ہیں اپان گیٹنگ فیوریبل کنڈیشنز اے اسمال روٹ اپیئرز اینڈ بگینس ٹو گرو ڈاؤنورڈز اینڈ شوٹ ارائزز فرام دی سیڈ اینڈ گروز اپورڈ ٹھیک ہے جب سیڈ کو فیوریبل کنڈیشنز ملتی ہیں لائک اسے وارمتھ ملتی ہے واٹر ملتا ہے سن لائٹ ملتی ہے تو اس میں سے کیا ہوتا ہے اے اسمال روٹ اپیئرس اس میں سے چھوٹی سی جڑ نکلنا شروع ہوتی ہے اینڈ بگینس ٹو گرو ڈاؤن ورڈ جو کہ بڑھنا شروع کرتی ہے نیچے کی جانب اینڈ شوٹ ارائزز فرام دی سیڈ اور اس کے بعد اس بیج میں سے کیا نکلتی ہے شوٹ ایک چھوٹا سا اسٹیم دیٹ گروز اپورڈ جو کہ اوپر کی طرف بڑھنا شروع کر دیتا ہے ٹوورڈز دی لائٹ The shoot grows and changes into a seedling. اس کے بعد اس شوٹ
वो किस में चेंज हो जाता है, ग्रो करके वो चेंज हो जाता है इनटू ए सीडलिंग, अ स्मॉल प्लांट, छोटा सा पौधा जिसके दो या एक लीव्स होते हैं। द सीडलिंग डेवलप्स इनटू ए यंग प्लांट, और फिर वो जो सीडलिंग है, वो जो छोटा सा प्लांट है, वो डेवलप हो जाता है इनटू ए यंग प्लांट, ठीक है। द यंग प्लांट ग्रोज इनटू एन एडल्ट, और फिर वो यंग प्लांट ग्रो करके एडल्ट प्लांट बन जाता है, जवान पौधा बन जाता है, और उसके ऊपर क्या आना शुरू हो जाते हैं, एंड प्रोड्यूसेस फ्लावर्स एंड फ्रूट्स, और प्रोड्यूस करना शुरू कर देता है, पैदा करना शुरू कर देता है फूल और फल। द सीड्स आर प्रोड्यूस्ड इन द फ्रूट्स, और सीड्स कहाँ बनते हैं, फ्रूट्स के अंदर बनते हैं, एज यू कैन सी इन दिस स्लाइड, ठीक है। आप इस स्लाइड में देख रहे हो ना कि सीड हमने पहले सॉइल में डाला, उसको वाटर किया, ठीक है, और जब उसको वार्मथ मिली और सनलाइट मिली, उसने सीड ने एब्जॉर्ब किया वाटर, और उसमें से रूट बाहर आए, द रूट पुशेस थ्रू द सीड कोट, रूट बाहर आए सीड कोट में से। द सीडलिंग न्यू प्लांट ग्रो आउट द ग्राउंड, ठीक है, वो जो स्मॉल प्लांट था वो ज़मीन से बाहर आया। देन द स्टेम एंड इट्स लीव्स ग्रो टूवर्ड्स द सनलाइट, और फिर लीव्स ने ग्रो करना शुरू किया सनलाइट की तरफ, सूरज की रोशनी की तरफ, और सनलाइट को यूज़ करते हुए उन्होंने अपनी फूड खुद से प्रिपेयर करना शुरू कर दी। फिर वो ग्रो करता हुआ, ग्रो करने शुरू कर दिया, और वो किस में चेंज हो गया, एडल्ट प्लांट में, और फिर उसके ऊपर फ्लावर्स आए, और फ्लावर्स के साथ फ्रूट्स प्रोड्यूस हुए, यहाँ पी बीन्स हैं, ठीक है, मटर के दाने हैं, उन्होंने बनना शुरू किया और उनके अंदर सीड्स प्रोड्यूस हो गए, ठीक है, और वो फिर हम सीड्स को दोबारा इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। द सीड्स आर स्कैटर्ड रेडी टू ग्रो, उन सीड से हम न्यू प्लांट्स को ग्रो कर सकेंगे फिर, ओके। दिस इज़ ऑल अबाउट द लाइफ साइकिल ऑफ ए प्लांट एंड एन एनिमल। इफ़ यू हैव एनी प्रॉब्लम बेटर डू आस्क क्वेश्चन। टुडे वी आर गोइंग टू डू द लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स ऑफ द लेसन नंबर 2, सो प्लीज़ टेक आउट योर नोटबुक एंड राइट डाउन द लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स। क्वेश्चन नंबर 1, डिफ्रेंशिएट बिटवीन ऑटोट्रॉफ्स एंड हीटरोट्रॉफ्स, ठीक है, फ़र्क बताना आपने ऑटोट्रॉफ्स में और हीटरोट्रॉफ्स में। वी हैव लर्न इन आर लास्ट लेक्चर दैट व्हाट आर ऑटोट्रॉफ्स, ऑटो मीन्स सेल्फ, ठीक है, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपनी फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, जिनमें हमारे पास कौन से थे, प्लांट्स थे और एल्जी थे। हीटरोट्रॉफ्स ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो अपनी फूड खुद प्रिपेयर करने के काबिल नहीं होते, दे डिपेंड ऑन द फूड फॉर दे डिपेंड ऑन अदर्स फॉर द फूड, ठीक है, वो अपनी खुराक के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड करते हैं। ऑटोट्रॉफ्स, दीज आर द प्रोड्यूसर्स एंड प्रिपेयर देयर ओन फूड विद द हेल्प ऑफ सनलाइट, एयर एंड वाटर। ये कौन से होते हैं ऑटोट्रॉफ्स, कौन से होते हैं, ये प्रोड्यूसर्स होते हैं जो अपनी फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, और वो मैंने भी बताया आपको कौन है, एग्जाम्पल्स आर ग्रीन प्लांट्स एंड एलजी, ठीक है। ग्रीन प्लांट्स सब्ज रंग के पौधे, दे हैव ए केमिकल इन दैम, जिनके अंदर मैंने बताया था ना एक केमिकल होता है ग्रीन पिगमेंट, जिसे हम क्लोरोफिल कहते हैं या क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, उनकी मदद से ये सनलाइट, एयर और वाटर को यूज़ करते हुए अपनी फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, ठीक है। हीटरोट्रॉफ्स, दीज आर सच काइंड ऑफ ऑर्गेनिजम्स विच आर अनेबल टू प्रिपेयर देयर ओन फूड। ये किस तरह के ऑर्गेनिजम्स हैं, ये ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो अपनी फूड खुद प्रिपेयर नहीं कर सकते, एंड डिपेंड ऑन अदर्स टू ऑब्टेन देयर फूड, और अपनी खुराक के लिए दूसरों के ऊपर इन्हसार करते हैं, ठीक है, अपनी फूड दूसरों से हासिल करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एनिमल्स हैं, काउ, कैट, डॉग, एलिफेंट, लाइन, हॉर्स, ठीक है, ये सब कौन से हैं, एंड वी ह्यूमंस भी हम अपनी फूड के लिए दूसरे ऑर्गेनिजम्स के ऊपर डिपेंड करते हैं ना। ऑटोट्रॉफ्स आर द प्राइमरी प्रोड्यूसर्स इन द फूड चेन, हमने लास्ट अपनी क्लास में, क्लास 3 में फूड चेन डिस्कस की थी, ठीक है, वी हैव लर्न अबाउट द फूड चेन। सो ऑटोट्रॉफ्स आर द प्राइमरी प्रोड्यूसर्स, ऑटोट्रॉफ्स जो प्लांट्स हैं वो क्या हैं, प्राइमरी प्रोड्यूसर्स हैं ना। हीटरोट्रॉफ्स डिपेंड ऑन ऑटोट्रॉफ्स एंड आर प्लेस्ड नेक्स्ट टू द ऑन द फूड चेन, दे आर सेकेंडरी और टर्टियरी लेवल, ठीक है। हीटरोट्रॉफ्स अपने फूड के लिए ऑटोट्रॉफ्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। फॉर एग्जांपल हमने बात की थी ना कि काऊ क्या ईट करती है, काऊ ग्रास ईट करती है, ग्रास क्या ईट करती है, ग्रास कुछ ईट करती है, ग्रास तो अपनी फूड खुद प्रिपेयर करती है, तो ग्रास जो है वो प्राइमरी कंज्यूमर है, प्राइमरी प्रोड्यूसर है, और जो काओ है वो क्या है, सेकेंडरी कंज्यूमर है, ठीक है, सेकेंड लेवल पे आती है फूड चेन की। ऑटोट्रॉफ्स आर केपेबल ऑफ स्टोरिंग सनलाइट एंड केमिकल एनर्जी। ऑटोट्रॉफ्स क्या होते हैं, ऑटोट्रॉफ्स के अंदर ये खसूसियत होती है, उनके अंदर ये खासियत होती है कि वो सनलाइट को और केमिकल एनर्जी को स्टोर करके रख सकते हैं अपनी बॉडी के अंदर। हीटरोट्रॉफ्स आर नॉट केपेबल ऑफ स्टोरिंग एनर्जी, वाइल जो हीटरोट्रॉफ्स हैं वो अपनी बॉडी के अंदर एनर्जी को स्टोर नहीं करके रख सकते, ओके। दीज आर सम डिफरेंसेज बिटवीन ऑटोट्रॉफ्स एंड हीटरोट्रॉफ्स। व्हाट आर द डिफरेंसेज, ऑटोट्रॉफ्स कैन मेक देयर ओन फूड, वाइल हीटरोट्रॉफ्स कैन नॉट मेक देयर ओन फूड,
they depend for the on others for their food. Okay, examples are green plants and algae. Examples of autotrophs are green plants and algae. Examples of animals that are heterotrophs are cow, cat, dog, etc. Autotrophs are the primary producers in the food chain, while heterotrophs are the at secondary level or tertiary level. ठीक है, autotrophs are capable of storing sunlight, while heterotrophs cannot store the energy. Autotrophs अपने body के अंदर sunlight को chemical energy को store करके रख सकते हैं, while heterotrophs ऐसा नहीं कर सकते, यानी कि वो अपनी energy को store नहीं कर सकते. Describe the life cycle of plant. Life cycle of plants. The life cycle of a plant consists of the following stages. ठीक है, plants के life cycle की ये कुछ stages हैं. A seed is sown in the soil. Upon getting favorable conditions, a small root appears and begins to grow downwards, and shoot arises from the seed and grows upwards. The shoot grows and changes into a seedling. A seedling is a small plant with few leaves. Then the seedling develops into a young plant. The young plant grows into an adult and produces flowers and fruits. The seeds are produced in the fruit. ठीक है, अभी हमने बात की ना, द सीड इज सोन इन द सॉइल, जब हम मिट्टी में बीज को लगाते हैं. अपॉन गेटिंग फेवरेबल कंडीशंस, जब उस बीज को फेवरेबल कंडीशंस मिलती हैं, तो उसमें से एक रूट अपीयर होती है जो कि ग्रो करती है डाउनवर्ड्स. एंड शूट अराइजेज फ्रॉम द सीड एंड ग्रोज अपवर्ड, और उसके बाद जो शूट है वो अराइज करती है और ग्रो करती है अपवर्ड. द शूट ग्रोज एंड चेंजेज इन टू सीडलिंग, और शूट ग्रो करती है और किस में चेंज हो जाती है, स्मॉल प्लांट में विथ फ्यू लीव्स. सीडलिंग डिवेलप होता है यंग प्लांट में, यानी सीडलिंग वो जो छोटा प्लांट है वो आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करके यंग प्लांट में ट्रांसफ़र हो जाता है. द यंग प्लांट ग्रोज इन टू एन एडल्ट एंड प्रोड्यूसेस फ्लावर्स एंड फ्रूट्स, और यंग प्लांट ग्रो करके एडल्ट बन जाता है और उसके ऊपर फिर फ्लावर्स और फ्रूट्स प्रोड्यूस हो जाते हैं और सीड्स प्रोड्यूस हो जाते हैं फ्रूट्स के अंदर. दीज आर सम स्टेजेस ऑफ लाइफ साइकिल ऑफ ए प्लांट. देन क्वेश्चन नंबर 3 इज राइट ए नोट ऑन ब्रीदिंग. ठीक है, ब्रीदिंग के ऊपर हमने नोट लिखना है. ऑल लिविंग थिंग्स नीड ऑक्सीजन टू एक्सट्रैक्ट एनर्जी फ्रॉम द फूड. एज वी नो दैट, तमाम के तमाम जानदार जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं उनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है ताकि वो अपनी फूड में से एनर्जी को बाहर निकाल सके. दिस ऑक्सीजन कम फ्रॉम द एयर अराउंड अस, और वो ये ऑक्सीजन कहाँ से लेते हैं, एयर से. टेकिंग एयर इन एंड गेटिंग इट आउट इज़ नोन एज ब्रीदिंग. ठीक है, हवा को अंदर लेकर जाना और उसके बाद उसे बाहर लेकर आना, दैट इज़ नोन एज ब्रीथिंग, यानी कि सांस लेने का हमें जिसे हम कहते हैं. टेकिंग एयर इन इज़ कॉल्ड इन्हालेशन, वाइल गेटिंग इट आउट इज़ कॉल्ड एक्सहालेशन. ठीक है, हवा को जब हम अंदर लेकर जाते हैं तो हम उसे क्या कहते हैं, इन्हालेशन कहते हैं, और जब हम उसी हवा को बाहर लेकर आते हैं दैट इज़ नोन एज एक्सहालेशन. ऑल लिविंग थिंग्स ब्रीथ, तमाम के तमाम जितनी भी जानदार चीज़ें हैं वो सांस लेती हैं. ह्यूमन्स ब्रीथ थ्रू देयर लंग्स, ह्यूमन बींग्स अपने लंग्स के ज़रिए सांस लेते हैं. ठीक है, फेफड़ों के ज़रिए. व्हेन दे ब्रीथ दे टेक इन ऑक्सीजन फ्रॉम द एयर एंड सेंड इट टू ऑल बॉडी पार्ट्स. ठीक है, जब वो सांस लेते हैं तो वो ऑक्सीजन हवा की इस्तेमाल करते हुए अपने लंग्स में ले जाते हैं और उस ऑक्सीजन को फिर तमाम के तमाम बॉडी पार्ट्स में सेंड कर दिया जाता है, भेज दिया जाता है. बॉडी पार्ट्स यूज दिस ऑक्सीजन टू ब्रेक फूड एंड गेट एनर्जी आउट ऑफ इट. ठीक है, और फिर जो बॉडी पार्ट्स हैं उस ऑक्सीजन को इस्तेमाल करते हुए फूड को ब्रेक करते हैं और उसमें से एनर्जी को बाहर निकाल लेते हैं. ठीक है, दिस इज ऑल अबाउट द ब्रीदिंग. एंड द टास्क ऑफ द डे इज यू हैव टू नोट डाउन दिस लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स एंड लर्न देम. ठीक है, आपने इन लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स को बेटा नोट डाउन कर लेना है अपनी नोटबुक पे और उनको लर्न भी करना है. ठीक है, इफ़ देयर इज़ एनी प्रॉब्लम और एम्बिग्विटी इन दिस लेक्चर और इन लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स, बेटा प्लीज़ डू आस्क क्वेश्चंस. ठीक है, प्लीज़ क्वेश्चंस आप पूछें. थैंक यू सो मच. टिल देन, अल्लाह हाफिज़. टेक केयर.